अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर रिजवान अतर कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर है। अच्छा, एक बहुत ही न्यू किस्म के मैं पेशेंट देख रहा हूँ आजकल, और आप में घर में भी काफ़ी लोगों को मौजूद होगी। एक ऐसी खांसी जो गले में थोड़ी सी खारिश हुई और उसके बाद स्टार्ट हुई और इतनी शदीद नोयत की हुई कि उसके बाद आपको उल्टी भी आ जाती है या सांस रुकना बंद हो जाता है, और एक साथ बाउट्स ऑफ कफ आना शुरू हो जाती है, मतलब एक खांसी का ना रुकने वाला तूफान आना शुरू हो जाता है। और कोई आपको इससे पहले कभी कोई और मसला नहीं हुआ होता, कभी इसके अलावा कोई और बीमारी होती नहीं है, और उसके बावजूद ये खांसी और दो दो तीन तीन महीने चल रही होती है, और अब ओवर द काउंटर अवेलेबल जो कफ सिरप्स हैं वो भी लेते हैं, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैंने कहा इसके बारे में बताया जाए, ये एक ऐसी बीमारी है जो अमूमन उस वक्त होती है जब आपको कोई वायरल इन्फेक्शन हुई हो रिसेंटली, या आपके घर में कोई नमी हो, या आपके घर में कोई नए दरख्त वगैरह हुए हों, उसके बाद ये खांसी स्टार्ट होती है। और अमूमन सावन के मौसम में ये ज़्यादा होती है, बरसात में तो ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, बारिश का तनासब ज़्यादा होता है, टेम्परेचर चेंज होता है, उससे भी ज़्यादा होती है। तो इस खांसी में होता क्या है कि गले में खारिश होगी, और फिर उसके बाद जो खांसी स्टार्ट होगी जो किसी भी चीज़ से नहीं रुकती, सांस भी रुकना शुरू हो जाता है। बाज़ पेशेंट्स में तो उल्टी भी आ जाती है, आंखें लाल हो जाती हैं, सर में सीने में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो एक तो जब भी ऐसा मसला हो, फ़ौरन से कोशिश करें कि उस चीज़ को नोट करें जिसके एक्सपोजर के बाद ये खांसी हुई। अगर आपको ये बीमारी पता चल जाती है कि मैं ये परफ्यूम यूज़ किया या मैंने ये एक्टिविटी की थी उसके बाद मुझे खांसी शुरू हुई, वो अगर आप रोक देंगे तो खांसी नहीं होगी। पहली बात। दूसरी बात, गले को खुशक होने से रोकें हमेशा। जब भी हो कोई भी चूसने वाली जो टॉफ़ी वगैरह, स्टेप्सल वगैरह या कुछ भी अवेलेबल हो, वो फ़ौरन से लें। फ़ौरन पानी के घूंट पी लें उस वक्त जब ये खांसी शुरू होने वाली हो या शुरू हो चुकी हो। और कोशिश करें चाय, काफ़ी, जो शानदा कहवा वगैरह का इस्तेमाल ज़्यादा करें। ठंडी चीज़ें, स्पेशली आइसक्रीम और खट्टी चीज़ें, इन चीज़ों से परहेज़ करें। ये वो चीज़ें जो इस खांसी को ज़्यादा कर देती हैं। और अगर फिर भी इन चीज़ों से ना रुके तो डॉक्टर को चेक कराएं। इसकी बड़ी अच्छी दवाइयाँ हैं जिससे फ़ौरन ये खांसी रुक जाती है और आपको फ़ौरन से फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन कोशिश करें कि किसी अच्छे और मुस्तनद जो डॉक्टर होता है उसके बाद जाके चेक कराएं। बहुत शुक्रिया।